आज हम लोग सरफेस टेंशन के सेकेंड वीडियो में डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्फेरिकल सरफेसेस और द डिटरमिनेशन ऑफ सरफेस टेंशन ऑफ एनी लिक्विड बाय जेगर्स मेथड को इसमें देखेंगे। सो फर्स्ट वी विल सी व्हाट आर द डिफरेंट टाइप ऑफ स्फेरिकल सरफेस ड्यू टू द प्रेशर डिफरेंस इन द लिक्विड। So as we seeing the diagrams here, there are three types of spherical surface. One is plane, next is concave, and other is convex. So it is a plane surface. Second figure is for a concave surface, and it is for convex surface. So if the upper layer is on the plane surface, then the net resultant is zero. Similarly, if the upper surface layer is in the form of concave, then the net resultant force is upward direction. And in the convex surface, if the upper surface is convex surface, then the net resultant force is in the downward direction. When the liquid surface is plane, the resultant force of surface tension of the molecule is zero because net resultant is zero. Left side, right side, both are cancel each other. So we have a zero resultant force. When the liquid surface is concave, then the resultant force is outward, that is on the outward direction. The direction of the force is on the y-axis. And when the liquid surface is convex, then the resultant force is inward, that is in the negative y-axis. So ये हमारा तीन surfaces है। तीनों surfaces के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। अब next हम लोग आएंगे Jager's method से, how will determine the surface tension of a liquid. So Jager's method is based on the principle that the axis pressure inside the air bubble is 2T by R. We have studied in the class 11th physics that there are two types of axis pressure. Inside the air bubble, it is 2T by R, and inside a soap bubble, it is 4T by R, because the soap bubble has two surfaces, that is upper surface and the lower surface, while the air bubble has only one surface, therefore it has 2T by R, where T is the surface tension of the liquid and R is the radius of the bubble which is formed. Now this is an apparatus which is called Jager's apparatus, in which we have a beaker, a manometer denoted by M, the height, it is a capillary tube, and this section B to C is in the going to the Wolf portal, W-O-U-L-F, Wolf portal, in which there are two bows, that is first is for BC to enter the beaker, and next is there is a thistle funnel in which there is a liquid which is controlled by the stopwatch S. So the apparatus consists of an Wolf bottle capital D, as we are seeing here. D is a Wolf bottle. On one side of it, it is fitted with thistle funnel, so it is a thistle funnel. On the other side, it is connected to a tube PC. A tube PC से connect किया हुआ है. First side में thistle funnel, दूसरे side में मेरा PC से connected है. The tube PC is fitted with a manometer M as shown in the figure. It is a manometer whose height is H here. And this is small h, the height of the bubble as formed here.
The end of the tube BC is joined to the capillary tube. So end of the tube BC is joined to a capillary tube. This is an capillary tube. The other end of the capillary tube inside the liquid of which surface tension is to be determined. To start with, experiment हम लोग कैसे करेंगे? ये तो हो गया हमारा introduction. Experiment हम लोग start कैसे करेंगे? To start with, the stop cock S is gradually open. Fissile funnel में जो हमारा stop cock है, उसको हम लोग theory करेंगे और यहाँ से liquid का हम लोग यहाँ पे flow करेंगे. तो लिक्विड यहाँ पे जब भी फ्लो करेगा तो ऑब्वियसली यहाँ का प्रेशर जो है वो इंक्रीज करेगा. तो स्टार्ट विद द स्टॉप कॉक एस इज ग्रेजुअली ओपन. द प्रेशर ऑफ द एयर इनसाइड द बोतल इज इंक्रीज ड्यू टू द फ्लो ऑफ वाटर इनटू इट. ऑब्वियसली पहले से यहाँ पे लिक्विड था, उसमें जब हम लोग वाटर और यहाँ पे डाले तो उसका लिक्विड का जो प्रेशर है वो इंक्रीज करेगा. द लिक्विड ऑफ द कैपिलरी ट्यूब इज फोर्स्ड डाउन एंड एयर बबल्स अपीयर एट द एंड ऑफ द कैपिलरी ट्यूब. जिसके चलते जो एक्सेस प्रेशर जो है वो यहाँ पे मूव करेगा. मूव होते हुए या कैपिलरी ट्यूब के होते हुए यहाँ पे जस्ट एक एयर बबल जो है वो प्रोड्यूस होगा. द लिक्विड इन द ओपन एंड ऑफ द मैनोमीटर राइजेस. ऑब्वियसली जब यहाँ से लिक्विड फ्लो होगा तो ऑब्वियसली यहाँ से जो एक्स्ट्रा लेवल लिक्विड होगा वो यहाँ पे जाएगा और यहाँ से मैनोमीटर का हाइट जो है वो इंक्रीज करेगा. ये मैनोमीटर है. The liquid is open and in the manometer rises. The stop key is adjusted such that the bubble forms slowly. Stop cock से ऐसे ही हम लोग adjust करेंगे कि जो liquid है वो slowly move करे और move करने के बाद just air bubble जो है वो slowly form हो और फिर burst हो जाए, मतलब disappear हो जाए after some time. So this process continue. ये process जो है हमारा continue होते रहेगा. Liquid stop valves को हम open करेंगे, वहां से लिक्विड फ्लो होगा, एयर बबल फॉर्म होगा. नाउ एज वी नो दैट नाउ मैथमेटिकल कैलकुलेशन द एक्सेस प्रेशर इनसाइड द एयर बबल इज 2T/R. एटमोस्फेरिक प्रेशर हम लोग मान ले रहे हैं P, कैपिटल P. द प्रेशर ऑफ द लिक्विड कॉलम मैनोमीटर में फॉर्मूला होता है H रो G. तो सिंस मैनोमीटर में हमारा जो लिक्विड यूज कर रहे हैं उसका डेंसिटी हम लोग मान लेते हैं रो वन. सो इट इज एच रो वन जी. प्रेशर का फॉर्मूला होता है हमारा किसी भी लिक्विड कॉलम के लिए पी इज इक्वल टू एच रो जी. यहाँ पे जी जो है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, रो जो है वो डेंसिटी है लिक्विड का जो हम लोग यूज कर रहे हैं, और एच है जितना हाइट लिक्विड जो है वहां पर राइज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है. Therefore, pressure inside the bubble, bubble में क्या प्रेशर हो जाएगा? मैनोमीटर का प्रेशर प्लस एटमोस्फेरिक प्रेशर और प्लस जो है एक्सेस प्रेशर इनसाइड द बबल. तो ये तीनों प्रेशर को हम लोग ऐड कर देंगे. ये हो गया इक्वेशन नंबर वन. P प्लस एच रो वन जी प्लस 2T/R इज इक्वल टू इक्वेशन नंबर वन. द डिफरेंस इन द लेवल इन द टू लिम्स ऑफ द मैनोमीटर व्हेन द बबल जस्ट बर्स्ट. मान लेते हैं दोनों के बीच का जो डिफरेंस है जब बबल जस्ट बर्स्ट कर जा रहा है वो है इस कैपिटल एच. द डेंसिटी ऑफ द लिक्विड इन द मैनोमीटर इज रो टू. द प्रेशर इन द एयर ऑफ द मैनोमीटर इज पी प्लस एच रो टू जी. सो इक्वेटिंग इक्वेशन वन एंड टू. इक्वेशन वन मेरा था ये और प्रेशर इन द एयर इन द मैनोमीटर ये था ये. ये जो H है यहाँ पे हम लोगों ने यूज किया टर्म प्रेशर इन द लिक्विड इन द कॉलम इन मैनोमीटर. तो ये H रो वन जी. H जो है वो क्या है? वो है हाइट ऑफ द लिक्विड इन द सॉरी एयर जस्ट बबल जो हमारा फॉर्म हो रहा है और अपर लेवल के बीच का ये हाइट है यहाँ पे. तो प्रेशर इन द एयर इन द मैनोमीटर इज H प्लस P plus H rho 2G. Both are the pressure in the manometer, therefore they must be equal. दोनों को equate करते हैं हम लोग यहाँ पे. So P plus H rho 1G plus 2T/R is equal to P plus H rho 2G. Now cancelling the P equal terms PP, we have 2T/R. ये वाले term को हम लोग इधर लेके जाते हैं. So H rho 2G minus small H rho 1G. दोनों में
अब ये टी है, हमको फाइंड करना है सरफेस टेंशन, तो ये 2 बाई आर इधर चला जाएगा, तो ये जी कॉमन हम लोग यहाँ से लिखेंगे, यहाँ से जब हम लोग जी कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा एच रो टू माइनस स्मॉल एच रो वन, और ये जब जी बाई टू इधर चला जाएगा तो हो जाएगा जी आर डिवाइडेड बाई टू एच रो टू माइनस एच रो वन, दिस इक्वेशन नंबर 3। सो द रेडियस ऑफ आर ऑफ द कैपिलरी ट्यूब इज मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप एंड एज द अदर वैल्यूज आर नोन, सारा वैल्यूज हम लोग को पता है, रो टू पता है, रो वन पता है, एच पता है, स्मॉल एच पता है, द सर्फेस टेंशन ऑफ द लिक्विड इज कैन इजली बी डिटरमाइंड। दिस इज द वेरी ईजी एक्सपेरिमेंट विच इज गिवन बाय द जेगर्स, देयरफॉर इट इज कॉल्ड जेगर्स मेथड एक्सपेरिमेंट टू फाइंड द सर्फेस टेंशन ऑफ द